हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओम प्रकाश आयुर्वेदा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब हम आपको बताएंगे काली खांसी के बारे में। काली खांसी जो हमारे जुखाम और खांसी के बिगड़ने के बाद होती है। इसमें बच्चा खांसते खांसते नीला पड़ जाता है, बेहोशी के दौरे आते हैं, कुत्ते की तरह हाँफता है बच्चा। इसको कुकर खांसी भी कहते हैं। दोस्तों, इसके बचाव में आज हम आपको आज दोस्तों इसके बारे में आज हम आपको आयुर्वेद दवाइयों के बारे में बताएंगे जो बाज़ार से बनी हुई मिल जाती हैं। इसमें आपको कोई बनाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप सीतोफल चूर्ण जो बाज़ार से मिल जाता है, इसका आप शहद के साथ सेवन करें तो काली खांसी में राहत मिलती है। दूसरा, काचा हर चूर्ण, इसको भी आप शहद के साथ सेवन करें, इससे में आपको काली खांसी में राहत मिलती है। तो दोस्तों, यदि आप काली खांसी की आयुर्वेद दवाई बनाना चाहें तो हरड़, सौंठ, काली मिर्च, लौंग, इनको समान मात्रा में लेकर के कूट करके चूर्ण बनाएं। इस चूर्ण को 6 मासा चूर्ण सिर्फ गर्म पानी से आप दिन में 3 या 4 बार लें। आपकी काली खांसी को काफ़ी राहत होगी और आप स्वस्थ हो जाओगे। दोस्तों, काली खांसी में आपको जो बचाव करना है वो ये है कि सबसे पहले आप ठंडी चीज़ें और खट्टी चीज़ें ये ना खाएं। अचानक गर्मी से सर्दी में और सर्दी से गर्मी वाले स्थान पर अचानक ना जाएं। सादा भोजन करें, तली हुई चीज़ों से परहेज करें। ठंडी चीज़ आप कतई भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि कुकर खांसी होने पे ठंडी चीज़ खाने से वो कफ आपके फेफड़ों में और गले में जम जाता है। इसलिए आप ठंडे में घूमें भी ना, और जितना हो सके दौरा पड़ने से पहले आप इन दवाइयों को लें। दोस्तों, यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी कुछ फ़ायदा करती है या आपको फ़ायदा होता है तो आप हमें लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको कोई अपना सुझाव देना है तो आप कमेंट में हमें सुझाव दे सकते हैं। दोस्तों, हम आपके सुझाव का बेसब्री से इंतज़ार करेंगे। नमस्कार।